हेलो एवरीवन, आज का टॉपिक है वेंटिलेटर। तो हम मेन पॉइंट से डील करेंगे। ठीक है, लेट्स स्टार्ट। सबसे पहले, व्हाट इज़ अ वेंटिलेटर? अ वेंटिलेटर इज़ अ मशीन दैट हेल्प्स अ पर्सन ब्रीथ व्हेन दे कैन नॉट डू इट प्रॉपरली ऑन देयर ओन. It is like an artificial pair of lungs that pushes air with oxygen in and out of the lungs. ठीक है, वेंटिलेटर क्या है? एक ऐसा मशीन है जो कि जो लोग जो सांस नहीं ले पा रहे उनको सांस लेने में हेल्प करेगा। एक आर्टिफिशियल पेयर ऑफ लंग्स की तरह सोच सकते हैं इसको। लंग्स तो नॉर्मली तो हमारे अंदर होते हैं ना बॉडी में, तो इसको एक आर्टिफिशियल पेयर ऑफ लंग्स की तरह सोच सकते हो जो कि ऑक्सीजन एयर पुश करता है विद ऑक्सीजन। ठीक है, और वो लंग्स तक जा सके वो एयर, तो वो पुश करने का काम कौन करेगा? वेंटिलेटर। ठीक है, पुश करेगा एंड देन थोड़ी देर के लिए रुक जाएगा जो कि एक्सेल कर सके वो CO2 वगैरह को, एंड देन अगेन यही साइकिल चलती रहेगी, तो वो वेंटिलेट करता रहेगा पेशेंट को। ठीक है, नेक्स्ट है, व्हाई इज़ अ वेंटिलेटर नीडेड? ज़रूरत ही क्यों है वेंटिलेटर की? ठीक है, तो कब कब यूज़ करते हैं हम इसको? यूज व्हेन द पेशेंट कांट ब्रीथ प्रॉपरली ड्यू टू इलनेस, इंजरी और सर्जरी। कोई ऐसी इलनेस है, कोई इंजरी हुई है, रेस्पिरेटरी सिस्टम में ही कहीं पे इंजरी हुई है, या वैसे भी थोरेसिक इंजरीज वगैरह में भी कोई सर्जरी हुई है, थोरेसिक सर्जरीज में भी इवन करते हैं, तो वेंटिलेटर पे पेशेंट को डालते हैं जो कि वो खुद से सांस नहीं ले पा रहा, तो वेंटिलेटर सांस दे सके। हैज़ अ वीक मसल्स आफ्टर स्ट्रोक और स्पाइनल इंजरी। ठीक है, अगर रेस्पिरेटरी मसल्स ही वीक हो रखी हैं तो सपोर्ट करने के लिए भी हम यूज़ करते हैं। इज़ अनकॉन्शियस और अंडर एनेस्थीसिया। पेशेंट कॉन्शियस नहीं है या अंडर एनेस्थीसिया है, मसल्स पैरालिसिस वगैरह हो रखी हैं, तो उस टाइम पे भी हम वेंटिलेटर यूज़ करते हैं। हैज़ लंग डिजीज़ लाइक COPD, निमोनिया और COVID-19। लंग डिजीज़ में जब CO2 और ऑक्सीजन का प्रॉपर एक्सचेंज नहीं हो पा रहा है तो उस टाइम पे भी हम वेंटिलेटर यूज़ करते हैं। हैज़ लो ऑक्सीजन और हाई कार्बन डाइऑक्साइड लेवल इन ब्लड। अगर ब्लड में ऑक्सीजन लेवल कम हो रहा है, CO2 लेवल ज़्यादा हो रहा है, तो भी CO2 वॉश आउट कराने के लिए भी हम वेंटिलेटर यूज़ करते हैं। गोल क्या है कि ये सपोर्ट कर सके ऑक्सीजन की डिलीवरी को और CO2 को रिमूव कर सके। नेक्स्ट, बेसिक पार्ट ऑफ अ वेंटिलेटर। तो क्या क्या बेसिक पार्ट्स होते हैं? पार्ट्स और फंक्शन करके डिवाइड किया है। सबसे पहले एक मॉनिटर स्क्रीन होगी जिसमें कि हम ब्रीदिंग वेव फॉर्म्स देख सकते हैं कि कैसी वेव फॉर्म बन रही है, कितना पेशेंट ले पा रहा है, क्या प्रेशर है, क्या वॉल्यूम है। ठीक है, क्या हमने सेट किया है और क्या पेशेंट ले रहा है, वो सारा का सारा हमें कहाँ पता चलेगा? मॉनिटर स्क्रीन पे। तो ये सोच लो कि हमारे पास एक लैपटॉप है, लैपटॉप की जो स्क्रीन है, ठीक है, उसको मॉनिटर स्क्रीन समझ लो। तो जैसे हम जो भी इनपुट देते हैं, इनपुट किससे देते हैं? हम कीबोर्ड से देते हैं लैपटॉप में। तो यहाँ पे क्या होता है? कंट्रोल नॉब्स या बटन्स होते हैं जिससे कि हम इनपुट देते हैं, एडजस्ट कर सकते हैं सेटिंग्स को। और जैसे लैपटॉप का स्क्रीन दिखाता है कि क्या क्या हमने इनपुट दिया है, क्या उससे हुआ है, वैसे ही यहाँ पे मॉनिटर स्क्रीन दिखाती है। ट्यूबिंग्स या सर्किट होती है जो कनेक्ट करते हैं मशीन को पेशेंट से। ठीक है, तो एक वेंटी सर्किट हम जो बोलते हैं, ठीक है, वो ट्यूबिंग्स होती है जो कि हम मशीन पर अटैच करते हैं, एंड देन पेशेंट का इन्वेजिव या नॉन इन्वेजिव जैसा भी वेंटिलेटर है तो वेंटिलेशन के लिए हमने यूज़ किया है, उस पर अटैच करते हैं। ठीक है, फिर एक ह्यूमिडिफायर होता है। ह्यूमिडिफायर किस लिए होता है? जो हम एयर, अगर हम डायरेक्टली एयर देंगे तो क्या होएगा? वो बहुत ड्राई होती है, पूरा रेस्पिरेटरी ट्रैक को ड्राई करते जाएगी, म्यूकोजा को ड्राई कर देगी, तो हम वो तो नहीं चाहते। तो हमें क्या करना पड़ेगा? उसको मॉइस्चराइज करना पड़ेगा एयर को। ठीक है, उसके लिए क्या यूज़ करेंगे? ह्यूमिडिफायर। फिर आते हैं फिल्टर्स। फिल्टर्स क्या करते हैं? ये जब हम एयर को डिलीवर कर रहे हैं तो उसको क्लैरिफाई करने के लिए, ठीक है, मतलब उसको क्लीन करने के लिए फिल्टर्स लगा के तब उससे एयर भेजी जाती है। पावर एंड अलार्म सिस्टम, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है किसी भी वेंटिलेटर में, क्योंकि हेल्थ केयर वर्कर्स अगर देखा जाए तो बहुत ही कम है। तो आपके पास सिर्फ एक ही पेशेंट तो मिलता नहीं है, बहुत सारे पेशेंट्स होते हैं ना, तो हर पेशेंट के वेंटिलेटर पे खड़े होके तो आप नहीं देख रहे ना क्या हो रहा है क्या नहीं। इसीलिए अगर हम किसी और पेशेंट का काम कर रहे हैं और यहाँ पर पेशेंट उतना टाइडल वॉल्यूम नहीं जनरेट कर रहा, नहीं ले पा रहा, तो हमें तो पता ही नहीं चलेगा। इसलिए अलार्म सिस्टम होना ज़रूरी होता है। तो पावर एंड अलार्म सिस्टम भी होता है वेंटिलेटर में, जो कि
हमें बता देता है कि अगर कुछ भी गलत डेविएट हो रहा है नॉर्मल से, जो हमने सेट किया है उससे पेशेंट नहीं ले पा रहा है या पीक प्रेशर हाई हो रहा है, वो सारा का सारा किससे पता चलेगा? अलार्म सिस्टम से, वो अलार्म बज जाता है। तो हम सेट करके रखते हैं पैरामीटर्स की चलो इतना तो हमने देना है, और अगर इस लेवल से ज़्यादा हो जाता है या इस लेवल से कम हो जाता है तो अलार्म बज जाए करके, तो वो अलार्म सिस्टम है। नेक्स्ट आता है हाउ अ वेंटिलेटर कनेक्ट टू अ पेशेंट। कैसे एक वेंटिलेटर पेशेंट से कनेक्ट होता है? तो दो मेन वेज होते हैं, एक होता है इन्वेजिव और एक होता है नॉन इन्वेजिव वेंटिलेशन। इन्वेजिव का मतलब क्या होता है? इन्वेजिव का मतलब कि पेशेंट के बॉडी के अंदर घुसा है ना, इन्वेजिव वर्ड से पता चल रहा है। और नॉन इन्वेजिव क्या है कि पेशेंट के अंदर नहीं घुसा हुआ है। तो इन्वेजिव वेंटिलेशन दो तरीके से होते हैं, या तो हम ईटी से करते हैं, एंडोट्रेकियल इंट्यूबेशन, जो कि मुंह से ट्यूब डालते हैं और ट्रेकिया तक जाती है, या तो ट्रेक्योस्टमी ट्यूब से होता है। ट्रेक्योस्टमी ट्यूब में क्या होता है, गले में एक छेद बना देते हैं और उससे एक छोटा सा पाइप अंदर डाल के ट्रेकिया और ट्रेकिया तक के लिए वो रहता है, जो कि वहाँ पे से हम वेंटिलेटर कनेक्ट कर सकें, ट्यूबिंग्स कनेक्ट कर सकते हैं वेंटी की, ठीक है। नॉन इन्वेजिव वेंटिलेटर क्या होता है? एज अ वर्ड सजेस्ट कि नॉन इन्वेजिव है, कोई इन्वेजन नहीं है, कोई बॉडी के अंदर नहीं घुसा हुआ है। तो एक टाइट फिटिंग मास्क यूज़ करते हैं उसमें हम, या तो नोज़, मतलब तो पेशेंट पे डिपेंड करता है, टाइट फिटिंग मास्क यूज़ करते हैं, उसी से पेशेंट ब्रीथ कर रहा होता है। ये हम यूज़ करते हैं स्लीप एपनिया, सीओपीडी और माइल्ड रेस्पिरेटरी फेलियर में। नेक्स्ट आता है हाउ डज़ इट वर्क, ये काम कैसे करता है? तो सबसे पहले बेसिक टर्म ब्रीदिंग क्या होता है? ब्रीदिंग में इन्हेलेशन प्लस एक्सहेलेशन दोनों होता है, ठीक है। वन इन्हेलेशन प्लस एक्सहेलेशन दोनों को ऐड करके एक ब्रीदिंग साइकिल होती है, ठीक है। तो ये साइकिल कौन कराता है? वेंटिलेटर कराता है। तो वेंटिलेटर डज दिस साइकिल, क्या कर रहा है? पुश कर रहा है एयर को, एयर में ऑक्सीजन भी होएगी, लंग्स में पुश करने का काम कर रहा है, फिर पुश करना स्टॉप कर देता है, जो नेचुरली एक्सहेलेशन है वो बाहर आ सके, ठीक है। और यही साइकिल को रिपीट करता रहता है ऑटोमेटिकली, ठीक है। अब ये सोचो कि अगर लंग्स को एज अ बलून सोच के रखते हो, तो मान लो कि हमने बलून को इन्फ्लेट किया, ठीक है, मतलब हमने बाहर से हवा दी, ठीक है। तो जो हवा दी वो क्या काम है? वो वेंटिलेटर का काम है कि उसने ऑक्सीजन दे दिया, बलून फूल गया। अब हमारा लंग्स क्या है? उसके बाद वो ऑक्सीजन यूज़ होने के बाद बाय प्रोडक्ट्स बनेगा, ठीक है। एक्सचेंज भी करना होगा, एक्सेल भी करना होगा। तो एक्सेलेशन के टाइम पे अगर वही प्रेशर मेंटेन रखोगे तो वो एक्सेल नहीं कर पाएगा ना। इसीलिए वहाँ पे वेंटी क्या करेगा कि अपना प्रेशर कम कर देगा, स्टॉप कर देगा अपनी तरफ से एयर पुश करना, जो कि ये एयर जो एक्सेलेशन है वो वापस बाहर आ सके। तो ये हो गया वेंटिलेटर का काम। इम्पॉर्टेंट सेटिंग्स वेंटिलेटर की, सबसे पहले इम्पॉर्टेंट वेंटिलेटर सेटिंग्स, सबसे पहले आरआर की बात करते हैं। आरआर क्या है? रेस्पिरेटरी रेट। रेस्पिरेटरी रेट क्या होता है कि कितनी ब्रेथ्स ली पर मिनट। पहले ही बताया था ब्रेथ्स क्या है, इन्हेलेशन प्लस एक्सहेलेशन में एक साइकिल होती है ब्रीदिंग का। तो कितनी ऐसी साइकिल पर मिनट ली है वो आरआर है, ठीक है। फिर आता है वीटी। वीटी क्या होता है? वीटी को बोलते हैं टाइडल वॉल्यूम। टाइडल वॉल्यूम का मतलब है कि अमाउंट ऑफ एयर पर ब्रेथ, पर सांस में जो इनहेल कर रहा है उसमें कितना अमाउंट ऑफ एयर लंग्स तक पहुंच रहा है, उसको हम बोलते हैं टाइडल वॉल्यूम। फिर आता है FiO2। FiO2 का फुल फॉर्म होता है फ्रैक्शन ऑफ इंस्पायर्ड ऑक्सीजन, मतलब जो एयर लिए उसमें से कितना % ऑक्सीजन पेशेंट ने लिया है, ठीक है। तो अगर हम रूम एयर पे देखें तो 21% ऑफ ऑक्सीजन होता है रूम एयर में, ठीक है। और प्योर ऑक्सीजन 100% होता है। तो FiO2 क्या है कि कितना % ऑफ ऑक्सीजन लिया है, ठीक है। फ्रैक्शन ऑफ इंस्पायर्ड ऑक्सीजन, कितना फ्रैक्शन इंस्पायर्ड ऑक्सीजन का है।
नेक्स्ट इज पीप। पीप क्या होता है? पॉजिटिव एंड एक्सपिरेटरी प्रेशर। ठीक है, पॉजिटिव का मतलब क्या आएगा कि पॉजिटिव एंड एक्सपिरेटरी प्रेशर। सबसे पहले वो फोकस करो एंड पे, एंड मतलब लास्ट में, एक्सपिरेटरी मतलब एक्सहेल करने के बाद प्रेशर जो बच रहा है। ठीक है, तो कितना पॉजिटिव प्रेशर बच रहा है एक्सहेलेशन के बाद एल्वियोलाई में, जो कि जो हमारा एल्वियोलाई हो गया, हमारा लंग्स हो गया, मतलब एल्वियोलाई तो उसका स्मॉलेस्ट यूनिट है ना, जो हमारा पूरा ये ट्रैक हो गया, ये कोलैप्स ना करे। ठीक है, तो पॉजिटिव एंड एक्सपिरेटरी प्रेशर क्या है? प्रेशर एट द एंड ऑफ एक्सपिरेशन, एक्सहेलेशन। कितना प्रेशर एट द एंड ऑफ एक्सहेलेशन बच रहा है उसको हम बोलते हैं पॉजिटिव एंड एक्सपिरेटरी प्रेशर। क्यों ज़रूरी होता है? जो कि लंग्स और एल्वियोलाई, मतलब लंग्स के एल्वियोलाइज जो हैं ओपन रहे। ठीक है, मान लो एक बलून है, बलून में हमने हवा भरी। ठीक है, उसके बाद एक्सहेल वाला सीन देखो। एक्सहेल में क्या है कि उसने आउट किया वो सारा एयर। अब पूरी की पूरी एयर निकाल दोगे, पूरा का पूरा गुब्बारा पिचका थोड़ी दोगे। पिचक जाएगा तो क्या होएगा? वो कोलैप्स हो जाएगा, चिपक जाएगा आपस में, है ना। तो हमें ये थोड़ी चाहिए दोबारा तो सांस लेनी है ना, तो उसको खुला रखना पड़ेगा ना। तो उसको खुला रखने के लिए जितना प्रेशर ज़रूरी है, मतलब जितना प्रेशर बाद में बच जा रहा है, उसको हम बोलते हैं पॉजिटिव एंड एक्सपिरेटरी प्रेशर। ठीक है, फिर आता है पीक इंस्पिरेटरी प्रेशर। पीक मतलब क्या होता है? पीक मतलब मैक्सिमम, हाईएस्ट, है ना। तो मैक्सिमम इंस्पिरेटरी प्रेशर, इंस्पायर करने के लिए प्रेशर जो चाहिए। ठीक है, तो मैक्सिमम प्रेशर ड्यूरिंग ब्रीदिंग, उसको बोलते हैं हम पीक इंस्पिरेटरी प्रेशर। इंश्योर करता है सेफ प्रेशर सो लंग्स डोंट गेट इंजर्ड। अब हम बलून वाले एग्जाम्पल देख रहे हैं, बलून हम फुला रहे हैं और हमने इतना ज़्यादा प्रेशर से पूरा फुला दिया, फुलाते जा रहे हैं कि बर्स्ट कर जाएगा, इंजर हो जाएंगे लंग्स, है ना। वो नहीं चाहिए हमें। तो पीक इंस्पिरेटरी प्रेशर क्या है? वो मैक्सिमम प्रेशर जो हम मेंटेन रखेंगे सो दैट इंजरी ना हो, लंग्स को इंजरी ना हो। ठीक है, नेक्स्ट इज आई रेशो। आई रेशो क्या होता है? इंस्पिरेटरी एक्सपिरेटरी रेशो। इंस्पिरेटरी सांस लेना, एक्सपिरेटरी सांस छोड़ना, इन दोनों में कितना टाइम लगा उसको बोलते हैं हम आई रेशो। नॉर्मली 1:2 होता है। फॉर एग्जाम्पल 1:2 दे रखा है, तो इंस्पिरेटरी मान लो इंस्पिरेशन 1 सेकेंड के लिए हुआ, ठीक है, और एक्सपिरेशन 2 सेकेंड्स के लिए हुआ, तो 1:2 रेशो हो गया। और ओवरऑल देखा जाए ब्रीदिंग का टाइम कितना हो गया एक साइकिल का? 3 सेकेंड्स हो गया। ठीक है, इंस्पिरेटरी प्लस एक्सपिरेटरी टाइम हमने ऐड करके देख लिया। ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। नेक्स्ट इज मोड। मोड ऑफ वेंटिलेटर हम नेक्स्ट स्लाइड में पढ़ेंगे। ये बेसिकली डिसाइड, मतलब वेंटिलेटर मोड्स डिसाइड करते कि पेशेंट का ब्रीदिंग पैटर्न क्या है, उस पर हम डिसाइड करते हैं कि क्या मोड यूज़ करना है। देखो, नेक्स्ट इज मेन वेंटिलेटर मोड्स। सबसे पहले हमने CMV या असिस्ट कंट्रोल मोड के बारे में पढ़ेंगे। CMV क्या होता है? CMV को हम कंटिन्यूस मैंडेटरी वेंटिलेशन भी बोलते हैं, कुछ इसको कंट्रोल्ड मैंडेटरी वेंटिलेशन भी बोलते हैं। ठीक है, तो इसमें क्या होता है कि फिक्स्ड नंबर ऑफ ब्रेथ्स है पर मिनट जो हम डिलीवर कर रहे हैं। ठीक है, तो ब्रेथ्स जो हम डिलीवर कर रहे हैं वो फिक्स्ड है, पर मिनट इतना ब्रेथ्स तो जाएगा ही जाएगा। ठीक है, अब उसके लिए या तो हम प्रीसेट वॉल्यूम यूज़ कर लेंगे या तो हम प्रीसेट प्रेशर यूज़ कर लेंगे कि इतने प्रेशर पे इतना ब्रेथ्स तो जाएगा ही जाएगा, या तो इतने वॉल्यूम ऑफ ऑक्सीजन जो हम मेंटेन वॉल्यूम सेट कर रहे हैं उस पर इतना ब्रेथ्स तो पर मिनट लेगा ही लेगा पेशेंट। ठीक है, पेशेंट के खुद के कोई एफर्ट्स नहीं होते, टोटली हमारा मशीन ही दे रहा है ब्रेथ्स। ठीक है, पेशेंट डजेंट इनिशिएट एनी ब्रेथ, पेशेंट कोई ब्रेथ इनिशिएट नहीं कर रहा, सारी की सारी इनिशिएशन और पूरा का पूरा देना किसका काम हो रहा है? कंट्रोल्ड मैंडेटरी वेंटिलेशन का, CMV का। ठीक है, तो
पूरा का पूरा कंट्रोल किसके पास है ब्रीदिंग का? मशीन के पास। नेक्स्ट है SIMV। SIMV क्या होता है? सिंक्रोनाइज्ड इंटरमिटेंट मैंडेटरी वेंटिलेशन। इसमें क्या होता है कि हमने सेट किया कि इतना ही ब्रेथ लेगा, जैसे हमने CMV में सेट किया था कि इतना ही ब्रेथ पर मिनट लेगा पेशेंट, वो लेना ही लेना है, वो कंपलसरी है। मैंडेटरी मतलब क्या हुआ कि दैट इज़ मैंडेटरी, कि वो लेना ही लेना है पेशेंट ने, उतना हमने सेट कर रखा है। लेकिन इसमें क्या है? सिंक्रोनाइज्ड इंटरमिटेंट, ये वर्ड का ध्यान रखना। सिंक्रोनाइज मतलब क्या होता है? किसी के साथ सिंक करना। इंटरमिटेंटली, अगर बीच बीच में पेशेंट खुद से सांस इनिशिएट कर सकता है, ठीक है, खुद से इनिशिएट कर पा रहा है सांस बीच बीच में, तो उसके उस सांस के साथ भी सिंक्रोनाइज करके टोटल उतनी ब्रेथ, मान लो अगर मैंने पेशेंट का ब्रेथ रेट रखा है 20, मेरे को चाहिए कि 20 तो पेशेंट ले ही ले, ठीक है। पेशेंट ने पहले 10 ली, फिर उसके बाद 10 सांस ले जो हमारे वेंटिलेटर ने दी, उसके बाद एक सांस पेशेंट ने खुद जनरेट कर दी, तो वो सांस को हेल्प किसने करा दिया? SIMV, सिंक्रोनाइज करा दिया। जो सांस पेशेंट को पहले वेंटिलेटर डिलीवर करा रहा था, उसी को सिंक्रोनाइज करा के पेशेंट की सांस एफर्ट्स को भी मतलब इसने अहमियत दी है, और उसको सिंक करा के उसको भी काउंट कर लिया। तो फिर वो कौन सी हो गई? 11वीं ब्रेथ हो गई। फिर नेक्स्ट नॉक ब्रेथ किसने दे दी? हमारे वेंटिलेटर ने दे दी। तो कितनी होगी? 20 ब्रेथ्स हमने सेट की थी, 20 की 20 ही हुई है, लेकिन उसमें से 19 पूरी की पूरी वेंटिलेटर की थी, और जो एक थी वो पेशेंट ने इनिशिएट की थी, जिसमें कि हमारे वेंटी ने सिर्फ हेल्प किया है, ठीक है। समझ आ गया यहाँ तक? तो यहाँ पे अगर पेशेंट स्पॉन्टेनियसली भी ब्रीथ करना चाहता है तो वो कर सकता है, ऐसा नहीं है। CMV में क्या था कि वो स्पॉन्टेनियस ब्रीथ कर ही नहीं पाएगा, हमने सेट कर दिया कि सारा का सारा वेंटिल दे रहा है। लेकिन SIMV में क्या है कि अगर वो स्पॉन्टेनियस ब्रीथ भी करता है तो भी वेंटी उसको हेल्प करेगा, ठीक है। नेक्स्ट है प्रेशर सपोर्ट वेंटिलेशन। प्रेशर सपोर्ट वेंटिलेशन में क्या होता है कि जितनी भी सांसें इनिशिएट हो रही है पेशेंट से, उसको सिर्फ प्रेशर देने का काम कर रहा है प्रेशर सपोर्ट वेंटिलेशन। कोई मैंडेटरी ब्रेथ्स नहीं है, ठीक है। मतलब कोई मैंने सेट नहीं कर रखा कि भाई इतनी ही सांस लेनी है, 20 ब्रेथ्स ही लेनी है 1 मिनट में, मैंने कोई ऐसा सेट नहीं किया हुआ है। पेशेंट जितना सांस ले रहा है वो सारी सांसों को उनका प्रेशर कौन, मतलब पेशेंट इतना वीक है कि वो इनिशिएट तो कर पा रहा है, शुरू तो कर पा रहा है सांस लेना, लेकिन वो पूरी नहीं कर पा रहा, इतना प्रेशर नहीं मेंटेन कर पा रहा। तो प्रेशर सपोर्ट वेंटिलेशन क्या करेगा कि सारी की सारी ब्रेथ्स तो इनिशिएट किया है पेशेंट ने, लेकिन उनको सपोर्ट किसने किया? प्रेशर सपोर्ट वेंटिलेशन ने। तो इसका काम क्या है? सपोर्ट ईच स्पॉन्टेनियस ब्रेथ विद अ प्रीसेट प्रेशर, ठीक है। तो ये किस काम आता है? ये रिड्यूस करता है पेशेंट के एफर्ट को, सांस लेने के लिए जो एफर्ट्स पेशेंट के हैं उसको कम करता है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा CPAP। CPAP क्या होता है? CPAP को बोलते हैं कॉन्टीन्यूस पॉजिटिव एयरवे प्रेशर, ठीक है। कॉन्टीन्यूस पॉजिटिव एयरवे मतलब हमेशा एयरवे में एक पॉजिटिव प्रेशर रहना चाहिए, वो काम किसका है? CPAP का है। तो ये एक कांस्टेंट और स्टेडी प्रेशर मेंटेन करके रखता है, जो कि लंग्स जो हैं वो कोलैप्स ना करे। जब हमने पीप के बारे में पढ़ा था तो बताया था ना कि एक पॉजिटिव एंड एक्सपिरेटरी प्रेशर मेंटेन करके रखते हैं, तो वही काम है इसका। ये और कुछ नहीं करता, बस यही करता है कि एक पॉजिटिव एयरवे प्रेशर मेंटेन करके रखता है, सो दैट लंग्स कोलैप्स ना करे, ओपन रहे, ऑक्सीजन फ्लो इम्प्रूव हो, और लंग कोलैप्स ना करे, बता ही दिया है, ठीक है। लंग्स और एयरवे ओपन रहे। नेक्स्ट इज बाईपैप। बाईपैप को हम बाय लेवल पॉजिटिव वेंटिलेशन के लिए यूज़ करते हैं। तो इसका फुल फॉर्म होता है बाई लेवल पॉजिटिव एयरवे प्रेशर, बाईपैप। इसमें 2 प्रेशर्स यूज़ होते हैं, एक होता है IPAP और एक होता है EPAP।
आई पैप होता है इंस्पिरेटरी पॉजिटिव एयरवे प्रेशर और ई पैप होता है एक्सपिरेटरी पॉजिटिव एयरवे प्रेशर। तो इंस्पिरेटरी पॉजिटिव एयरवे प्रेशर में क्या है कि कितना प्रेशर होना चाहिए जो कि सांस इनिशिएट हो सके, सांस इनिशिएट मतलब सांस ले सके पेशेंट, ठीक है। और ई पैप में क्या है, ये एयरवे को ओपन रखने के लिए होता है, एक्सपिरेटरी पॉजिटिव एयरवे प्रेशर। तो जो हाइयर वाला होता है, जैसे हम रखते हैं 12/6, 14/7 ऐसे करके, 16/8 भी शायद रेयरली यूज़ होता है। मैंने जो अभी तक यूज़ किया है वो मैंने बता दिया। तो 2 प्रेशर्स होते हैं, हायर फॉर इनहेल एंड लोअर फॉर एक्सहेल। जो हायर नंबर होएगा ना, वो दोनों सेटिंग्स में से वो हायर नंबर इनहेलेशन के लिए होएगा और जो लोअर लेवल होएगा वो एक्सहेलेशन के लिए होएगा, और ये नॉन इन्वेजिव होता है। नेक्स्ट आते हैं हम, हाउ टू नो इफ़ द वेंटिलेटर इज़ हेल्पिंग। कैसे पता चलेगा कि हमने वेंटिलेटर भी अटैच कर दिया, सेटिंग्स भी कर दी, लेकिन ये पेशेंट को काम भी आ रहा है या नहीं आ रहा, पेशेंट की कंडीशन इम्प्रूव हो रही है या नहीं हो रही है। तो गुड साइन और वार्निंग साइंस करके मैंने 2 में डिवाइड किया है। सबसे पहले गुड साइन कि हाँ चलो इट इज़ इफ़ेक्टिव, तो उसमें क्या आएगा कि ऑक्सीजन सेचुरेशन 94 से अबव रहेगी, पेशेंट कंफर्टेबल लगेगा, कोई अलार्म नहीं आ रहा वेंटिलेटर से, ये एयर लीक वगैरह कुछ अलार्म नहीं आ रहा, चेस्ट राइज एंड फॉल भी नॉर्मल है, स्टेबल पल्स एंड बीपी है, तो ये गुड साइंस है। वार्निंग साइंस क्या है, अलार्म बीप किए जा रहा है, ठीक है, कि एयर लीक हो रही है, ये हो रहा है, वो हो रहा है, हाई पीक प्रेशर है, तो वो क्यों हो रहा है, तो वो तो वार्निंग साइंस है ना कुछ गड़बड़ है, मतलब चेस्ट राइज नहीं हो रही, मे बी आपने इंट्यूबेट ही गलत किया है और वो लंग्स में ना जाके पेट में जा रही है एयर, तो चेस्ट कहाँ से राइज होएगा, तो चेस्ट राइज नहीं हो रहा, ऑक्सीजन लो हो रहा है, वेंटिलेट ही ठीक से नहीं हो रहा है, तो हो सकता है कि ऑक्सीजन लो हो, हाई प्रेशर अलार्म्स, बार बार अलार्म्स बजे जा रहे हैं, प्रेशर अलार्म्स, पेशेंट स्ट्रगलिंग और फाइटिंग द मशीन, बार बार पेशेंट बक किए जा रहा है, ठीक है। जैसे CMV में बताया कि पेशेंट ने इनिशिएट की है ब्रेथ, लेकिन CMV तो उसको नहीं ट्रिगर कर पा रहा, वो उसको स्टॉप करके अपनी ही ब्रेथ दिए जा रहा है, तो पेशेंट स्ट्रगल या फाइट कर रहा है मशीन से। तो ये सारे क्या है, ये वार्निंग साइंस है कि हमें वेंटिलेटर की सेटिंग्स या तो चेक करनी पड़ेगी, या तो हमें देखना पड़ेगा कुछ ना कुछ तो गड़बड़ है कहीं ना कहीं, या तो पेशेंट का इंट्यूबेशन का इशू है, या तो वेंटिलेटर का इशू है, या तो हो सकता है कि सर्किट वगैरह में कोई दिक्कत है, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं हम कि कॉमन वेंटिलेटर अलार्म्स और उनका मीनिंग क्या होता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्लिनिकल आस्पेक्ट से। तो सबसे पहले अलार्म्स, मीनिंग एंड क्विक एक्शंस क्या ले सकते हैं। अगर हाई प्रेशर का अलार्म दिखा रहा है वेंटिलेटर बार बार, तो हो सकता है या तो पेशेंट की ट्यूब ब्लॉक है, या तो पेशेंट ने खांसी किया है कफ करने की वजह से, या तो सिक्रीशंस बहुत ज़्यादा हैं। तो ओवरऑल क्या करना है, सक्शन कर लो, ट्यूब पेटेंसी चेक कर लो, अगर लगता है कि ट्यूब ब्लॉक है तो ट्यूब चेंज करनी पड़ेगी, ठीक है। नेक्स्ट है लो प्रेशर या वॉल्यूम अलार्म। लो प्रेशर या लो वॉल्यूम अलार्म कब आता है, जब कोई लीक है या डिसकनेक्शन है। कई बार पेशेंट बहुत रेस्टलेस होते हैं, इधर उधर हिलते डुलते जाते हैं और ट्यूब डिसकनेक्ट हो जाती है, तो उस केस में भी लो प्रेशर या लो वॉल्यूम अलार्म आता है। तो सबसे पहले हमने ट्यूबिंग्स चेक करनी है, कनेक्शंस चेक करना है, पेशेंट के साइड से भी देखना है, और मशीन से जो सर्किट मशीन एंड पे अटैच्ड है वहाँ भी चेक करना है, कई बार वहाँ से भी निकल जाता है, ठीक है, तो दोनों तरफ से चेक करना है। नेक्स्ट है एपनिया अलार्म। एपनिया अलार्म क्यों आता है, जब पेशेंट ब्रीथ करना स्टॉप कर देता है, तो उस केस में हम पेशेंट को देखेंगे और मैनुअल वेंटिलेशन शुरू कर देंगे, एमू बैग वगैरह बेन सर्किट में ले लेते हैं हम, तो मोस्टली पेशेंट को अगर ऐसा कुछ कंडीशन होता है तब तक वेंटी सेटिंग्स देख लेते हैं क्या हुआ क्या नहीं हुआ, ठीक है। फिर आता है लो ऑक्सीजन अलार्म। अगर लो ऑक्सीजन अलार्म आता है तो हम ऑक्सीजन सप्लाई की प्रॉब्लम हो सकती है, तो वहाँ चेक करना है कि ऑक्सीजन तो डिस्कनेक्ट नहीं हुआ, कोई वहाँ तो इशू नहीं है। नेक्स्ट हम बेसिक नर्सिंग या बेड साइड केयर पॉइंट्स के बारे में पढ़ लेते हैं। तो सबसे पहले चेक ट्यूबिंग्स, कोई बेंड नहीं होना चाहिए, ट्विस्ट नहीं होना चाहिए, वाटर ट्रैप नहीं होना चाहिए, लीक नहीं होना चाहिए, ठीक है।
मैंने ये बच्चों के केस में बहुत देखा है, उनकी ट्यूबिंग से वाटर ट्रैप बहुत होता है। और क्योंकि छोटे बच्चों का क्या होता है ना, सर्किट, फिर अगर हम ये कैथ माउंट वगैरह अटैच करके, तो वो इतना लॉन्ग हो जाता है ना सारी चीज़ें, कि वो प्रेशर जो रेजिस्टेंस होता है ना वो बढ़ा देता है। एंड अबाउ इट ऑल, अगर उसमें वाटर ट्रैप्ड है तो फिर वो और रेजिस्टेंस कर रहा है, तो फिर बार बार अलार्म बजता ही रहता है। तो इसलिए बेटर है कि ट्यूबिंग्स को चेक करते रहे टाइमली। देन चेक कनेक्शंस, टाइट फिटिंग्स होनी चाहिए, कहीं से लूज़ नहीं होना चाहिए, वरना पेशेंट, रेस्टलेस पेशेंट्स तो निकाल ही देते हैं। नेक्स्ट पोजीशन पेशेंट की कुछ केसेस में कॉन्ट्राइंडिकेटेड होता है, वरना मैक्सिममली 30 to 45 डिग्री हेड एंड ऊपर होना चाहिए, जो कि एस्पिरेशन के चांसेस ना हो। फिर ओरल केयर एवरी 2 to 4 आवर्ली करनी चाहिए। सक्शन एज नीडेड टू रिमूव द म्यूकस। एंड ह्यूमिडिफिकेशन इंश्योर करना है कि जो वाटर चैम्बर है वो हमेशा फिल्ड रहे, सो दैट ड्राई एयर ना जाए। मॉनिटर वाइटल्स इन SpO2 continuously। चेक अलार्म्स, नेवर इग्नोर देम। कम्युनिकेशन एड्स में क्या है, यूज़ राइटिंग और बोर्ड्स इफ़ पेशेंट कांट स्पीक। ईटी वगैरह में तो नहीं बोल पाते, अगर ईटी डली हुई होती है तो। इवन टीटी में भी नहीं बोल पाते, लेकिन टीटी में थोड़ा सा मतलब अगर इफ़ यू कैन रीड द लिप्स तो समझ आ सकता है। तो कम्युनिकेशन के लिए अगर लिख पा रहा है तो आप बोर्ड दे सकते हो, मतलब एक पेन दे दो, एक नोटबुक दे दो, हाँ भाई लिख दो, तो वैसे समझ सकते हो अगर पेशेंट लिख सकता है तो। फिर वीनिंग में क्या है, ग्रेजुअल रिमूवल व्हेन पेशेंट इम्प्रूव। जैसे जैसे पेशेंट इम्प्रूव होता है ग्रेजुअली हम वीन करना शुरू करते हैं। तो पेशेंट का वेंटिलेटर की सेटिंग्स को हम कम, मतलब जो सपोर्ट है वो हम ट्राई करते हैं कि हमारा वेंटिलेटर से मिनिमम सपोर्ट हो, मैक्सिमम हम पेशेंट के एफर्ट्स को यूटिलाइज कर सके। ऐसा नहीं है कि पेशेंट का जब हमें पेशेंट के रेस्पिरेटरी मसल्स को रिलैक्स करना है तो हम वेंटी की सेटिंग्स उस हिसाब से रखेंगे। जब हमें ये है कि हाँ नाउ पेशेंट इज़ इम्प्रूविंग, तो हम वो सेटिंग्स कम करते जाएंगे। ठीक है। नेक्स्ट, वीनिंग फ्रॉम द वेंटिलेटर। कैसे वीन करते हैं वेंटिलेटर से, कब करते हैं, पहले तो जब पेशेंट का ऑक्सीजन और CO2 लेवल ब्लड में ठीक हो, नॉर्मल हो, पेशेंट कॉन्शियस है, खुद से सांस ले पा रहा है, वाइटल स्टेबल है। ग्रेजुअली उस टाइम पे हम वेंटिलेटर की सपोर्ट्स को कम करना शुरू करते हैं। ठीक है, तो FiO2 कम कर देते हैं, जो फ्रैक्शनेटेड ऑक्सीजन बताया था ना वो हम कम कर देंगे। फिर पीप कम कर देंगे, पॉजिटिव एंड एक्सपिरेटरी प्रेशर, प्रेशर सपोर्ट कम कर देंगे। फिर हम स्पॉन्टेनियसली ब्रीदिंग ट्रायल्स देते हैं। और फिर अगर सक्सेसफुल होता है तो हम ट्यूब को ही निकाल देते हैं, जिसको एक्सट्यूबेशन बोलते हैं। नेक्स्ट, रियल लाइफ प्रैक्टिकल पॉइंट्स क्या क्या हैं। सबसे पहले तो एम्बू बैग हमेशा रेडी रहना चाहिए बेड साइड पे पेशेंट के, मैनुअल बैकअप के लिए अगर कुछ भी होता है इन केस। कई तो इतने रेस्टलेस पेशेंट होते हैं कि वो ट्यूब ही निकाल देते हैं, बार बार ट्यूब खींच देते हैं। तो वो वाली कंडीशन में क्या करोगे कि अर्जेंटली जब तक आप हेल्प को बुला रहे हो एटलीस्ट यू शुड बी एबल कि हाँ एम्बू लेके आप एम्बू तो कर सको पेशेंट को। ऑलवेज हैव ऑक्सीजन सिलेंडर एट एज स्टैंड बाय। हमेशा एक ऑक्सीजन सिलेंडर तो भरा हुआ होना ही चाहिए स्टैंड बाय के लिए। डोंट साइलेंट अलार्म विदाउट फाइंडिंग द कॉज। अगर अलार्म बीप कर रहा है, अलार्म आया है, इसका मतलब आपको अलार्म देखना है, कॉज फाइंड आउट करना है कि क्यों हुआ है। ऐसा नहीं कि बंद करके बैठ गए। ठीक है, वो अलार्म किसी वजह से ही आ रहा है ना, तो देखो उस हिसाब से डील करो। नेवर स्विच ऑफ वेंटिलेटर अब्रप्टली, एकदम से वेंटिलेटर बंद नहीं करना। अवॉइड गिविंग लार्ज वाटर नियर सर्किट, रिस्क ऑफ एस्पिरेशन। नेक्स्ट, डॉक्यूमेंट सेटिंग एंड रीडिंग आर्ली। जो भी आपने वेंटी की सेटिंग की है उसको हर घंटे घंटे लिखना है, डॉक्यूमेंट करना है। मेंटेन इन्फेक्शन कंट्रोल, हैंड हाइजीन, मास्क एंड ग्लव्स। और इन्फेक्शन कंट्रोल, ICU में हो तो आपको इन्फेक्शन कंट्रोल का तो खास ध्यान रखना है, तो सारे प्रोटोकॉल्स फॉलो करने हैं। नेक्स्ट, सिंपल एनालॉजी। अगर अभी तक जो हमने पढ़ा उसको सिंपली समझना चाहें, बिल्कुल ही सिंपल टर्म में, तो इमेजिन करो कि वेंटिलेटर एक ऐसा फ्रेंड है जो कि जो लंग्स वाला बताया था ना, बलून, एज अ बलून सोचो, तो वो बलून को फुलाने में हेल्प कर रहा है वो फ्रेंड। ठीक है, तो जब आप थक गए हो कि भाई मेरे से तो नहीं फुलाया जा रहा है ये, तो उस टाइम पे आपका दोस्त यानी वेंटिलेटर
वो आपके लिए उसको फुला के दे दे रहा है, ठीक है। इट एडजस्ट हाउ मच एयर इट सेंड्स, और ये एडजस्ट भी कर देगा कि कितनी हवा भरनी है। ऐसा नहीं कि गुब्बारों को फाड़ ही देना है, तो कितनी हवा गुब्बारों के लिए चाहिए उतनी ही भरेगा। इट स्टॉप्स पुशिंग व्हेन यू कांट ब्रीथ अगेन, व्हेन यू कैन ब्रीथ अगेन। इट स्टॉप्स पुशिंग व्हेन यू कैन ब्रीथ अगेन, और ये स्टॉप कर देता है एयर पुश करना जब आप खुद से सांस ले पा रहे हो। सिंपल एनालॉजी के लिए मैंने बस ये सब लिखा है, अदरवाइज मेडिकल टर्म में तो कोई रेलेवेंस इसका है नहीं खास। तो ये सोच लो कि अगर हम वेंटिलेटर का सही मोड यूज़ करते हैं तो सही अमाउंट के ऑक्सीजन पीप सारा का सारा सही अमाउंट में जा रहा है, तो इट्स गुड। लेकिन अगर हम वेंटिलेटर मोड गलत चूज़ करते हैं तो वो वर्सन भी कर सकता है कंडीशन। नेक्स्ट फन मेमोरी ट्रिक्स देखते हैं। फन मेमोरी ट्रिक्स क्या है? तो FiO2 जो बताया था, F से याद रखना है फ्रेश ऑक्सीजन परसेंटेज, ठीक है। तो FiO2 क्या है? कितना ऑक्सीजन, फ्रेश ऑक्सीजन लिखा हुआ है परसेंटेज करके याद रखने के लिए। ऑक्सीजन कितना है ओवरऑल जो हम एयर दे रहे हैं उसमें। पीप क्या है? पीप कीप्स लंग पीपिंग ओपन, तो लंग्स को ओपन रखने के लिए जो प्रेशर है दैट इज़ पीप। CMV क्या है? कंप्लीट मशीन वेंटिलेशन, पूरा का पूरा मशीन से वेंटिलेट हो रहा है पेशेंट। SIMV क्या है? समटाइम्स आई मैनेज टू वेंटिलेट, कभी कभी मैं भी मैनेज कर लेता हूँ वेंटिलेट करने के लिए, ठीक है। तो बताया था ना इंटरमिटेंट, पेशेंट जो ब्रेथ ले रहा है उस वो जो पेशेंट ने इनिशिएट किया ब्रेथ उसको हेल्प कर रहा है, बाकी जो नहीं ले पा रहा है वो खुद दे दे रहा है, वो SIMV है। PSV पेशेंट स्टार्ट वेंटिलेटिंग। PSV बताया था पेशेंट खुद से ब्रेथ इनिशिएट कर पा रहा है लेकिन वो प्रेशर नहीं मेंटेन कर पा रहा है, वो प्रेशर कौन मेंटेन कर रहा है? PSV ही, ठीक है। अब याद रहेगा ये सारे। नेक्स्ट आते हैं हम समरी चार्ट में। तो हमने पैरामीटर्स क्या क्या पढ़े थे और उसका नॉर्मल रेंज। रेस्पिरेटरी रेट, ब्रेथ्स पर मिनट कितना होता है? 12 to 20 नॉर्मल रेंज। टाइडल वॉल्यूम पढ़ा था हमने, एयर पर ब्रेथ कितना एयर जा रहा है वो 6 to 8 ml पर kg पे हम सेट करते हैं। FiO2 परसेंटेज ऑफ ऑक्सीजन कितना जा रहा है उस एयर में, तो वो 21% से लेके 100% तक हो सकता है। पीप एंड प्रेशर, एंड एक्सपिरेटरी प्रेशर था ना, पॉजिटिव एंड एक्सपिरेटरी प्रेशर, तो एंड में जो पॉजिटिव एक्सपिरेटरी प्रेशर है वो तो 5 to 10 सेंटीमीटर ऑफ H2O रखते हैं हम। SpO2 को हम क्या बोलेंगे? ऑक्सीजन लेवल कितना है पेशेंट के ब्लड में, तो वो ग्रेटर देन 94% होना चाहिए। नेक्स्ट की टेक अवेज क्या है देखते हैं। वेंटिलेटर क्या है? एक लाइफ सपोर्ट ब्रीदिंग मशीन है, तब यूज़ करते हैं जब पेशेंट खुद से सांस नहीं ले पा रहा। इसके डिफरेंट मोड्स होते हैं डिफरेंट नीड्स के लिए। सेटिंग को रेगुलरली मॉनिटर करते रहना है। सेफ्टी, सक्शन और हाइजीन का ध्यान रखना है। गोल क्या है कि हम लंग्स को तब तक सपोर्ट कर सके जब तक कि लंग्स रिकवर नहीं हो पाते खुद से सांस लेने के, ठीक है। थैंक यू। आई होप आपको ये सब समझ आया होगा।